माशाल्लाह टेडी की लाट करी है, 20 दांत है ये माशाल्लाह, खूबसूरत है माशाल्लाह। ओ भला और तो भला इस भाई को चाहिए रब्ता कर सकते हैं, मोहम्मद नबी गोड फार्म। ये देखो माशाल्लाह टेडी की लाट सारी माशाल्लाह ऊपर खाने वाली है। देखो माशाल्लाह ये मिल जाएंगे आपको 20-30 हज़ार की मिल जाएंगे माशाल्लाह। लाट देखो माशाल्लाह भला और तो भला और तो नहीं भर वही नहीं सही है। मैं ये देखो माशाल्लाह ये है माशाल्लाह 20 जाने जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। मोहम्मद नबी गोड फार्म औरतें वाले और तो औरत है बदी खाना है। ये देखो माशाल्लाह कान देखो इनके साथ पे खाना खवा खवा। ये देखो माशाल्लाह इनमें से गब्बन भी हैं, तकरीबन 10-12 गब्बन भी हैं, तैयार है माशाल्लाह। और कोई प्रेगनेंट है ना। ये देखो माशाल्लाह चीज़ें देखो माशाल्लाह। ये देखो माशाल्लाह सारी खूबसूरत है। ये देखो